हम लोग एक ऐसी दवा के बारे में बात करेंगे जो आपने काफ़ी सुनी भी होगी, और वो दवा है ड्रोसेरा। और इसका जो डॉक्टर विथालकर सर ने कीनोट दिया है, कीवर्ड दिया है, वो है रेस्पिरेटरी अफेक्शन। ये बेसिकली रेस्पिरेटरी अफेक्शन करती है, लेकिन आपको इसमें एक बहुत ही पेक्युलियर सिम्टम मिलेगा, वो है डिल्यूजन ही इज़ परसिक्यूटेड, ही इज़ परस्यूड बाय एनिमीज़, मतलब उसके कोई पीछे पड़ा है। डॉक्टर हैमर थ्योरी कहती है कि आपको कोई भी फियर की वजह से कफ शुरू हो सकता है। जो कफ की प्रॉब्लम आती है वो आपके फियर की वजह से आ सकती है। तो यहाँ पे ये कंडीशन एक तो फुलफ़िल हो रही है। फियर ऑफ हेयरिंग बैड न्यूज़, उससे भी हो रहा है। एंजाइटी अबाउट फ्यूचर, ये भी यहाँ पे है। और यहाँ पे जो इसकी एंजाइटी है वो इवनिंग और नाइट में आती है, और ये एंजाइटी सुसाइडल भी हो सकती है, और उसको मन करता है कि वो सुसाइड कर ले। यानी उसकी एंजाइटी इतनी बढ़ जाती है कि वो सुसाइड थाट्स में कन्वर्ट हो जाती है। मेनली ये कफ रेमेडी है, इसको कफ के लिए लोग यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप इसके मेंटल सिम्टम्स को भी पकड़ लेते हैं तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। ड्राइनेस और इरिटेशन होता है थ्रोट में, उसके बाद इसको कफ आता है। और एक सिम्टम जो बहुत पिक्युलियर है कि जैसे ही पेशेंट का हेड पिलो में टच करता है, खांसी आना शुरू हो जाती है। इसमें बोलने से, पीने से, खाने से, आफ्टर मिडनाइट और गाना गाने से, हंसने से, गर्म कमरे में, इन सब से भी खांसी बढ़ती है। पेशेंट बोलेगा मैं खाना खाने के बाद तुरंत खांसी आती है, रात में मिडनाइट के बाद खांसी आती है, कुछ अगर मैं गा रहा हूँ, बोल रहा हूँ, हंस रहा हूँ तो खांसी आती है। तो उस पेशेंट को या तो ओपन एयर से आराम मिलता है या होल्डिंग द पिट ऑफ स्टमक, उससे आराम मिलता है। और इसमें एक सिम्टम और मिलेगा कि खांसते खांसते वोमिट हो जाएगा। तो इसके पिक्युलियर जो सिम्टम है वो रेस्पिरेटरी सिम्टम है। रेस्पिरेटरी सिम्टम आपको मैंने बताया कि किस समय ज़्यादा बढ़ते हैं, लेकिन अगर आप मेंटल सिम्टम्स को भी पकड़ पाते हैं तो फिर वो बीमारी कफ की हो या ना हो, आपके लिए काम आसान हो जाएगा। आप उसके मेंटल सिम्टम्स को पकड़ के भी किसी भी बीमारी में दवा दे सकते हैं। तब आप सिर्फ फिजिकल सिम्टम या कफ के सिम्टम को नहीं ढूंढेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।